Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala rasulillah. Wala ahlihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. میں آپ سارے کے سارے بچوں کا اور بڑوں کا استقبال کرتا ہوں ہمارے پروگرام کلام آف اسلام. اور آپ سب کو خاص ویلکم کرتے ہیں ہم ہمارے خاص سیریز ویکیشن اسپیشل. ہم نے پچھلے ایپیسوڈ میں ایک گول بنایا, گول مقصد کہ ویکیشن سے پہلے آپ کے پاس جتنی نیکیاں ہیں ویکیشن کے بعد اور زیادہ کم نہیں ہونی چاہیے, بلکہ اور زیادہ ہونی چاہیے, بہت زیادہ ہو جانی چاہیے, ہے نا. تو پچھلے پروگرام میں ہم نے یہ بات کیا کہ کس طرح سے پانچ نعمتوں کو ویسٹ نہیں کرنا چاہیے اس سے پہلے کہ پانچ دوسری چیزیں آ جائے. اب میں آپ کو ایک حدیث بتانا چاہتا ہوں جو سنن ترمذی میں ہے, حدیث صحیح سند سے ہے. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا تزول قدم ابن آدم یوم القیامہ من عند ربہ حتی یصلی عن خمس. آدم کی اولاد اپنے پاؤں نہیں ہلا پائے گا قیامت کے دن یہاں تک کہ پانچ چیزوں کا جواب نہ دے دے. آدم کی اولاد قیامت کے دن رب کے آگے سے پاؤں ہلا نہیں پائیں گے یہاں تک کہ پانچ چیزوں کا جواب نہ دے دے. نمبر ون, ان عمری فیما افنا, زندگی کہاں گزارے, زندگی کہاں گزارے. اچھا, زندگی میں ویکیشن بھی آتی ہے. ہاں زندگی میں ویکیشن بھی آتی ہے, تو ویکیشن کہاں گزارے بھی جواب دینا ہے ایک طرح سے. زندگی میں سب آ گیا, ویکیشن آ گیا, اب باقی کی زندگی بھی آ گئی, تو ہمیں زندگی کہاں گزارے وہ جواب دینا ہے. وان شباب ہی فیما ابلا, جوانی کہاں گزارے, جوانی کہاں گزارے. وہ مال ہی مینا نکتا سب ہو, پیسہ کہاں سے کمائے. وہ فیما انفق ہو, کہاں خرچ کیے. وہ مادا امیلا فیما علیما, جو تمہیں معلوم تھا اس پر عمل کتنا کیے. ہاں تو بچوں, ہم آج انشاءاللہ اس گول کے بارے میں, جو ہمارا گول ہے نا, کیا گول ہے, ویکیشن میں نیکیاں بڑھانی ہے, ہمارا یہ جو گول ہے گول, اس کے لیے ہم لوگ آج اور پلاننگ کریں گے انشاءاللہ. ایک پلان تو بنا چکے ہیں, وہ کیا ہے, علم حاصل کرنا, نالج حاصل کرنا, پلانز ہیں نا بہت سارے انشاءاللہ. دوسرا پلان بھی بنا چکے ہیں, عبادت, اللہ کی عبادت. آج ہم پلان کرنے والے ہیں ویکیشن کے اندر, آپ خاص پلان بنائیے کہ کیسے آپ لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں, کیسے آپ لوگوں کی مدد کر سکتے, ہیلپنگ پیپل. ہیلپنگ پیپل اچھا کام ہے برا کام ہے؟ اچھا کام ہے. اچھا کام ہے, کتنا اچھا کام ہے معلوم ہے؟ بہت اچھا کام ہے. ہیلپنگ پیپل کتنا اچھا کام ہے؟ بہت اچھا کام ہے. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء, زمین والوں پر رحم کرو آسمان والا تم پر رحم کرے گا. آسمان والا کون ہے؟ اللہ. ہاں اللہ جو عرش کے اوپر ہے آسمان والا ہے, وہ تم پر رحم کرے گا اگر تم زمین والوں پر رحم کرو. زمین والوں پہ رحم کریں گے تو آسمان والا ہم پہ رحم کرے گا. آپ کو اللہ کا رحم چاہیے؟ ہاں چاہیے. آپ کو چاہیے؟ چاہیے, تو زمین والوں پر رحم کرو. اچھا ابھی سوال کیا ہے, بچے کیا بولتے ہیں معلوم ہے؟ بولے ہم لوگ کیا کر سکتے ہیں, ہم لوگ تو بچے ہیں. جیسے کوئی اندھا انسان ہے اس کو روڈ پار کرا دینا. اندھا انسان ہے روڈ پار کرانا, اچھی آئیڈیا کہ نہیں؟ لیکن اندھا انسان پوری ویکیشن میں کوئی ملا ہی نہیں تو کیا کریں گے؟ مل گیا تو ویکیشن ایگزام ٹائم پہ بھی مل سکتا ہے. ویکیشن میں کیا خاص کر سکتے ہیں؟ غریب کو پیسے دینا, صدقہ. ہاں صدقہ, آپ کو پاکٹ منی تھوڑی ملتی ہے تو تھوڑا صدقہ بھی کرو. ہاں اوکے, ویکیشن میں بھی کرو, بعد میں بھی کرو, لیکن ویکیشن میں خاص کیا کر سکتے ہیں انشاءاللہ؟ خاص آپ بھی سوچیے, کچھ اچھا سوچیے انشاءاللہ. میں کچھ آئیڈیاز دیتا ہوں لیکن یہ لمٹ نہیں ہے, بہت ساری اور آئیڈیاز ہیں. ہاں تو ہم سٹارٹ کرتے ہیں. ایک آئیڈیا یہ ہے کہ آپ کے پاس اسکول کی بکس ہیں جو ابھی اولڈ ہو گئی یا ختم ہو گیا, اگر آپ یوز نہیں کرنے والے ہو انشاءاللہ, آپ آگے بڑھ رہے ہو نا, آپ کا کوئی چھوٹا بھائی بہن نہیں جو یوز کرنے والے ہیں, تو آپ کیوں نہ اسے کسی اور کو دے دو, کوئی غریب بچہ ہو ان کو دو انشاءاللہ. بلکہ ہونا کیا چاہیے, ایک اچھے قسم کی بکس کی بینک ہونی چاہیے جہاں سب بچے اپنی بکس لا کے دے دیں اور وہاں سے غریب بچوں کو دے دیا جائے انشاءاللہ. ہاں تو آپ سب بچے اس بارے میں کچھ نہ کچھ کیجیے, اپنی سٹی میں دیکھیے, معلوم کریے کوئی ہوگی بکس بینک, اس میں اپنی بکس پہنچا کے مدد کر سکتے ہیں. اسی طرح آپ کا پرانا یونیفارم ہے, اگر اسکول میں آپ جانتے ہو کہ کوئی ایسا بچہ ہے جو غریب ہے, ہاں اور جو آپ کو پتا ہو کہ آپ کا کوئی فرینڈ ہے جس کے پاس پیسے نہیں ہوتے ہیں, اس کو بکس کی ضرورت ہے, اس کو یونیفارم کی ضرورت ہے, تو آپ کا تھوڑا چھوٹا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے یونیفارم؟ کیسے چھوٹا ہوتا ہے؟ اپنی ہائٹ بڑی ہوتی تو وہ چھوٹا ہو جاتا ہے. ہاں تو یونیفارم چھوٹا ہوتا ہے تو اس کو دے سکتے ہیں نا آپ کسی کو انشاءاللہ. ہاں
इंशाल्लाह। एक और चीज़ है, आपकी एरिया में कोई बीमार हो, बीमार की इयादत करना, इयादत करना मतलब उसको देखने जाना, और अगर आप सुबह में जाएंगे तो 70,000 फरिश्ते शाम तक का दुआ। वेरी गुड, दोनों को मिलेगा, बिल्कुल सही। 70,000 फरिश्ते शाम तक दुआ करेंगे, शाम तक दुआ करेंगे हमारे लिए, और शाम में जाएंगे तो सुबह तक दुआ करेंगे। एक और काम कर सकते हैं, वो है ट्रीज प्लांट करना, कोई प्लांट लगाना आपके एरिया में। हाँ, जाके कुछ नहीं तो सीड्स लगाना, उसमें से आगे कोई प्लांट निकलेगा, हो सकता है ट्री बन जाएगा। तो वेकेशन में अच्छा काम है ना, इंशाल्लाह। वेकेशन में एक और अच्छा काम कर सकते हैं कि बर्ड्स के लिए पानी रखना, समर की गर्मी भी है, हाँ, तो बर्ड्स के लिए कहीं पानी रख सकते हैं, खाना रख सकते हैं। नेबर्स की मदद कर सकते हैं, नेबर्स को ट्रबल करना नहीं है, नेबर्स की मदद करना। कैसे मदद कर सकते हैं नेबर्स की? वो उनके जैसे उनके घर में कोई बच्चा नहीं तो सामान लाना, आपको मालूम है वो, है ना, नेबर्स का कॉमन बात है कि वहाँ कोई नेबर के यहाँ बच्चा कभी कभी नहीं होता है कोई जो लेके आए, तो आप जाके हेल्प कर सकते हैं, उनके लिए लाके दे सकते हैं इंशाल्लाह। उनको कोई काम चाहिए, काम करके दीजिए, हाँ, सवाब मिलेगा इंशाल्लाह। आपको पता है अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन काना यूमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, जो अल्लाह पर ईमान रखता है, क़यामत के दिन पर ईमान रखता है, फला यूजी जारहू, वो अपने पड़ोसी को परेशान नहीं करेगा। सही बुखारी की हदीस है। तो हमें पड़ोसी का ख्याल रखना चाहिए इंशाल्लाह, हाँ, पड़ोसी का ख्याल रखना चाहिए। एक और काम कर सकते हैं, वो है कि आपकी एरिया में सफाई करना। सब बच्चे मिलकर कुछ कर सकते हैं, क्योंकि सफाई क्या है, इस्लाम में इम्पोर्टेंट है कि नहीं है? हाँ, कितना इम्पोर्टेंट है? बहुत। कितना इम्पोर्टेंट? बहुत ज़्यादा। अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वेरी गुड माशाल्लाह, बिल्कुल सही। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अत्तुहुरु शत्रुल ईमान, सफाई पाकी ईमान का हिस्सा है, शत्रुल ईमान से आधा ईमान है भी, उलमा ने कहा इस हदीस की शरह में। हाँ, तो हम देखते हैं कि सही बुखारी की हदीस। अब घर की बात देखते हैं कि घर के अंदर भी कुछ अच्छे काम कर सकते हैं। घर में क्या देखते हैं कि बच्चे बहुत सारे अपने कबर्ड को बहुत गंदा रखते हैं, और साल भर अम्मी बोलते रहते हैं कि इसे क्लीन करो। तो वेकेशन में तो अच्छा टाइम होता है कि आप अपने कबर्ड की क्लीनिंग कर दीजिए, इंशाल्लाह अम्मी भी खुश हो जाएंगे, है ना। बल्कि अम्मी की भी मदद करिए, माँ बाप की मदद करिए। जब हम पड़ोसी की मदद की बात कर रहे हैं तो अम्मी अब्बा का तो पहले हक होता है, तो अब्बा की मदद करिए, अम्मी की मदद करिए। क्या काम में मदद कर सकते हैं? कबाड़ क्लीन करना तो हो गया, और क्या कर सकते हैं? और अम्मी के साथ बाजार जाके सामान उठाने में हेल्प करें, हाँ, शॉपिंग में हेल्प करें। यस, आप भी सीखते हैं ना उसके अंदर। हाँ, और क्या कर सकते हैं? अम्मी की मदद करिए, घर में मदद करिए, इंशाल्लाह अज्र मिलेगा, अम्मी की दुआएं मिलेगी, तो बहुत सारे काम बन जाएंगे, है ना, इंशाल्लाह। और बताइए, घर में झाड़ू मार देना, हाँ, अम्मी के काम में मदद करो, हेल्प करो, हाँ, उसमें कोई काम करने से छोटे नहीं होते हैं, हाँ, बल्कि हर काम करने की आदत डालनी चाहिए। हाँ, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंगे खंदक के टाइम पर, खंदक की जंग थी, मालूम है आपको, खंदक बनाए थे, खंदक का मतलब गड्ढा बनाए थे, मदीना के आसपास पूरा बहुत बड़ा गड्ढा बनाए थे उन्होंने, खंदक। तो वो टाइम पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी खंदक खोदने में गए थे, हाँ, और पत्थर बंधे हुए थे पेट पर, क्यों मालूम है? दो पत्थर, क्यों? भूख की वजह से, खाना नहीं था। तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खंदक खोदने में भी नहीं कहा कि मैं तो रसूल हूँ, मैं तो नबी हूँ, मैं तो खंदक खोदूंगा, ऐसा नहीं कहा, वो उसमें भी ज्वाइन हुए। तो काम में हेल्प करना चाहिए इंशाल्लाह, है करेंगे, अजर कमाएंगे इंशाल्लाह, हाँ, तो ही तो गोल पूरा होगा। कई बार ऐसा होता है कि घर में हर चीज गलत जगह पर बिखरी, घर साफ करने में मदद करना, हर चीज को सही जगह पर रखने में मदद करना इंशाल्लाह। इसमें एक और चीज है जो बहुत अच्छा काम है जो आप कर सकते हैं इस वेकेशन में, और वो है आपके कुछ रिलेटिव्स हैं, रिलेटिव्स का मतलब रिश्तेदार, हाँ, रिश्तेदार किसे बोलते हैं? जो हम लोग यानी घर के जो रिश्तेदार है, अब्बा की तरफ से, अब्बा के ब्रदर है, सिस्टर है, अम्मी के ब्रदर है, सिस्टर है, अब्बा के फादर मदर के सिस्टर ब्रदर अंकल्स वगैरह, तो वो सबसे मिलना इंशाल्लाह, आपके कजन ब्रदर, हाँ, उनसे मिलना, बात करना इंशाल्लाह। तो रिलेटिव्स से बात करना, मिलना, उनकी खैरियत पूछना अच्छा काम है, बुरा काम है? अच्छा काम। कितना अच्छा काम है मालूम है? बहुत। देखो, ये एक पर्सन है जो तुम्हारे रिश्तेदार नहीं है, और ये एक पर्सन है जो तुम्हारे रिश्तेदार है, तो किसकी खैरियत पूछेंगे आप? दोनों की खैरियत पूछेंगे। लेकिन अच्छा काम, दोनों में से कौन सा काम अच्छा काम है? दोनों अच्छे काम है, लेकिन एक काम होता है जो ज्यादा अच्छा होता है, हाँ,
अगर आप रिलेटिव्स की खैरियत पूछ रहे हैं ना तो वो ज्यादा अच्छा काम है, अच्छा। इनकी खैरियत पूछना भी अच्छा काम है, लेकिन रिलेटिव्स की खैरियत पूछते हैं तो और अजर मिलता है। हाँ, तो आप लोग रिलेटिव्स की खैरियत पूछेंगे इंशाल्लाह, रिलेटिव्स को देखने जाना, उनकी खैरियत पूछना, हाँ उनके लिए कोई काम करके देना, कभी रिलेटिव को भी जरूरत पड़ती है ना कि नहीं, हाँ उनके लिए कोई काम करके देना इंशाल्लाह। बच्चों एक और आप अच्छी चीज कर सकते हैं इस वेकेशन में, और वो है कोई ऐसी चीज जिससे आपको बेनिफिट साल भर मिले, जिससे बेनिफिट साल भर मिले। आपको पता है कुछ ऐसी चीजें हैं जिससे साल भर फायदा हो सकता है, बल्कि साल भर नहीं जिंदगी भर। आमतौर पे निकियां करने की बात हमने की अल्हम्दुलिल्लाह। अब मैं आपको एक दुनियावी बात बता रहा हूँ, क्योंकि इस्लाम ने सिखाया अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफिया, अल्लाह मैं तुझसे मांगता हूँ बेनिफिशियल नॉलेज, फायदेमंद इल्म, हाँ जिससे बेनिफिट हो, फायदा हो। और पता है आपको बहुत सी चीज़ें होती है एंटरटेनिंग भी होती है, उसमें अच्छा भी लगता है अल्हम्दुलिल्लाह, और साथ साथ में कुछ सीखते भी हैं। देखिए बच्चों, पहले तो ये डिवाइसेस से बाहर निकलिए, आप वो डिवाइसेस से बाहर निकलेंगे इंशाल्लाह, मतलब लिमिटेड अच्छी चीज़ों के लिए रखिए, बाकी टाइम वेस्ट करने के लिए बिल्कुल नहीं इस्तेमाल करिए। बाहर निकल के कुछ अच्छे फ़ायदेमंद चीज़ें देखिए इंशाल्लाह। हाँ, जैसे मिसाल के तौर पर फ़ायदेमंद चीज़ें क्या कर सकते हैं, आपको पता है एक्सपेरिमेंट्स, हाँ आपको पता है बहुत सारे मुस्लिम साइंटिस्ट गुजर चुके हैं, हाँ पता है आपको साइंटिस्ट कैसे बनते हैं मालूम है, रातों रात उठकर सुबह उठ के मैं साइंटिस्ट बन गया, ऐसे बनते हैं? छोटे छोटे एक्सपेरिमेंट्स करते हैं, चीज़ें देखते हैं, गौर करते हैं, हाउ थिंग्स वर्क की बुक्स आती है, वीडियोज़ होती है, वो देख सकते हैं, लेकिन आप पेरेंट्स के सुपरविजन में देखिए इंशाल्लाह, और लिमिटेड टाइम रखिए, थोड़ा सा टाइम। पता है आपको बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स कर सकते हैं, हाँ एक्सपेरिमेंट्स, तो एक्सपेरिमेंट करने में क्या होता है, हम लोगों का डेवलपमेंट होता है, हो सकता है कल के साइंटिस्ट आप लोग बनेंगे इंशाल्लाह, हो सकता है आप कल के साइंटिस्ट बनेंगे, वेकेशन आपको काम आ सकती है इंशाल्लाह। कुछ अच्छी चीजें, हेल्दी गेम्स, जैसे मैंने बताया अच्छी गेम्स खेलना वो एनकरेज्ड है, हाँ अच्छी गेम्स जिसके अंदर बॉडी का डेवलपमेंट होता है वो अच्छी चीज़ है अल्हम्दुलिल्लाह। जैसे मिसाल के तौर पे अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खास तौर से कुछ स्पोर्ट्स को एनकरेज किया, आप बता सकते हैं, स्विमिंग यानी तैरना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एनकरेज किया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उभारा, एनकरेज किया, कहा कि वो लहव लाइव में काउंट नहीं होगा, वो टाइम वेस्टेज में काउंट नहीं होगा कोई शख्स स्विमिंग कर रहा है। उसके अलावा हम देख सकते हैं जैसे तीर अंदाजी मालूम है, अब तीर अंदाजी की जगह आजकल एक गेम है डार्ट गेम, वो भी खेल सकते हैं। डार्ट गेम में क्या होता है, निशाना लगाना आप सीख रहे हैं, उसी तरह घुड़सवारी बोलते हैं, हॉर्स राइडिंग या कैमल राइडिंग, लेकिन आज के ज़माने में क्या हो सकता है आप देखिए, मैं सिर्फ सजेशन दे रहा हूँ, कोई ऐसे स्पोर्ट जिसके अंदर बॉडी डेवलप होती है, भाग दौड़ करके बॉडी डेवलप होती है, आप भाग रहे हैं आपकी बॉडी स्ट्रांग बनेगी इंशाल्लाह, हाँ तो वो चीज़ कर सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं। नमाज के टाइम पे, नमाज का टाइम हो गया फिर भी आप खेल रहे हैं, हाँ या कोई चीज़ हो जिसके अंदर झगड़े होते हैं, कोई चीज़ हो जिसके अंदर प्रॉब्लम्स होते हैं, वो गेम्स नहीं खेलना चाहिए। क्या गेम्स खेलना चाहिए, क्या नहीं खेलना चाहिए, उस पर तो खास प्रोग्राम मैं इंशाल्लाह लेने वाला हूँ इंशाल्लाह। तो इसमें हम ये देखते हैं कि हेल्दी गेम्स, एक और चीज़ कर सकते हैं वो है आप वेकेशन में कुछ पकाना भी सीख सकते हैं, हाँ आपको पता है कोई कुकिंग सीख सकते हैं, आइसक्रीम घर में बना सकते हैं, मतलब एक्टिविटी चाहिए तो बहुत सारी अच्छी एक्टिविटीज़ होती है जो कर सकते हैं, छोटे छोटे बच्चे भी कोई चीज़ कर सकते हैं कुकिंग के बगैर, यानी उसके अंदर कोई चीज़ मिक्स करके भी बना सकते हैं, आप अपनी मम्मी से ज़्यादा अच्छी एडवाइस ले सकते हैं इस बारे में। कई बार एक चीज़ होती है गार्डनिंग, हाँ गार्डनिंग एक्टिविटी, जैसे कोई प्लांट्स लगाना, कोई गार्डनिंग करना, या सैंड प्ले होता है वो भी अच्छा है अल्हम्दुलिल्लाह। अगर कोई है जो आपको ट्रैक के लिए ले आ सकता है, चलने के ट्रैकिंग कर सकते हैं, कोई फिशिंग में किसी के साथ जा सकते हैं, फिशिंग कर सकते हैं, तो ऐसी चीज़ें जिसमें हेल्दी स्पोर्ट हो, डेवलपमेंट हो, वेकेशन में यूज़ करिए। हम लोग ये नहीं कह रहे हैं कि इस्लामिक चैनल आप देख रहे हैं, कलर्स ऑफ इस्लाम देख रहे हैं, मतलब आपको सब हम चीज़ें कहेंगे, इस्लाम ने अलाउ किया है, कोई ऐसी चीज़ है जो हलाल है जिसमें कोई गुनाह नहीं है, तो ऐसे स्पोर्ट्स इस्लाम ने अलाउ किया है। हम लोग ये नहीं कह रहे हैं कि आप लोग सब सिर्फ दीनी इल्म ही ज़िंदगी भर 24 घंटे देखो, अगर कर सकते हो जितना कर सकते हो अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन बाकी खेलना कूदना वगैरह ये भी अच्छी चीज़ है अल्हम्दुलिल्लाह, है ना। ओके, एक और चीज़ है,
कि अगर टेलीस्कोप आप खरीद सकते हो और स्टार्स को देखो कि स्टार्स अल्लाह ताला ने कैसे बनाया, हाँ आजकल टेलीस्कोप हार्डली 1000 रुपीज में भी टेलीस्कोप आ जाता है, तो एक वो भी एक अच्छा स्पोर्ट है, हाँ कि एक बार लेकर पूरे एरिया के बच्चे मिलकर कॉन्ट्रीब्यूट करके भी एक टेलीस्कोप खरीद करके स्टार्स देख सकते हैं अल्लाह ने कैसे बनाया है। हाँ, इसके अलावा हम देख रहे हैं कि लोकल मार्केट में जाकर वहाँ बाजार में कैसे लोग काम करते हैं, कैसे लोग बिजनेस करते हैं, कैसे लोग बात करते हैं, सही गलत से बचना, लेकिन कैसे क्या चीज़ कहाँ मिलती है, वो सब सीखना भी एक अच्छा काम है जो काम आ सकता है आपको प्रैक्टिकली कल। अब सवाल ये है कि ये बताओ, ये जो मैंने बात कही अभी, ये जो सारी एक्टिविटीज कही, ये एक्टिविटीज इस्लामिक लोग भी करेंगे? हाँ। इस्लामिक लोग गेम खेल सकते हैं? यस। भाग सकते हैं बच्चे, इस्लामिक बच्चे? यस। हाँ? हाँ। क्यों? वो भी कुछ इस्लाम ने अलाउ किया था। इस्लाम ने अलाउ किया है। देखो कैसा होता है ना, बहुत सारे दूसरे मजहबों में ना, अगर आप दीनदार बन रहे हो, रिलीजियस बन रहे हो, हाँ। तो क्या होता है पता है आपको, आपको सब कुछ छोड़ करके जाना पड़ता है जंगल में, आपको सब कुछ छोड़ करके अलग अलग रहना पड़ेगा। लेकिन इस्लाम ने ऐसा नहीं कहा, इस्लाम ने कहा आप यहीं पे रहो, आप पढ़ाई भी करो, एग्जाम भी दो, वेकेशन भी आएगी, वेकेशन में अच्छे काम भी करो, इबादत भी करो, इल्म भी हासिल करो, रिलेटिव्स की मदद भी करो, नेबर की मदद भी करो, अब्बा अम्मी की मदद भी करो, घर में भी अच्छे बनो, सोसाइटी में भी अच्छे बनो, अच्छे अच्छे काम भी करो, अच्छे अच्छे स्किल्स भी सीखो इंशाल्लाह। इस्लाम ने एक पूरा कंप्लीट सिस्टम बताया। बच्चों अब हम आगे बढ़ते हैं, एक गेम खेलेंगे और ये एक बहुत इंटरेस्टिंग गेम है। ये है मेरे पास, क्या है मालूम है ये क्या? ये है कई सारे काम, कई सारे काम, इसमें अच्छे काम भी है और बुरे काम भी है, डीड्स है, अच्छे अच्छे काम भी है और बुरे काम भी है। और हकीकत तो ये है, ये दुनिया में भी ऐसे बहुत सारे काम है, अच्छे काम भी है और बुरे काम भी है। सिर्फ अच्छी चीजें होती है दुनिया में। आप बच्चे अगर बाहर नहीं निकले हो तो पता है बाहर की दुनिया में अच्छी चीजें भी होती है और बुरी चीजें भी होती है, तो वही सब चीजें यहाँ मिक्स है। मिक्स आपको मिलने वाली है ठीक एक मिनट, एक मिनट के अंदर ये सब कामों में से आपको अच्छे अच्छे काम सिलेक्ट करना है। देखो जिंदगी लिमिटेड है, लिमिटेड का मतलब थोड़ी लिमिट है ना, हमेशा हमेशा जीने वाले हैं हम लोग? नहीं। हाँ, आपने देखा किसी को हमेशा हमेशा से जिंदा है? नहीं। हम लोग दुनिया से जाने वाले नहीं? जाने वाले हैं। जाने वाले हैं। तो ज्यादा अच्छे काम लेके जाएंगे या बुरे काम? अच्छे काम, अच्छे काम। तो आपको एक मिनट देंगे, देखना है कि आप इसमें से कितने अच्छे अच्छे काम लेते हैं। हर अच्छे काम के लिए आपको +1 पॉइंट मिलेगा और हर बुरे काम के लिए -1 मिलेगा। लेकिन एक्चुअल लाइफ में ऐसा नहीं होता। एक्चुअल लाइफ में क्या होता है, कोई काम ज़्यादा बड़ा निकी होती है, कोई काम कम निकी होती है, कोई बड़ा गुनाह होता है, कोई छोटा गुनाह होता है। हर चीज़ का अल्लाह ताला हिसाब करेंगे। अल्लाह ताला है मालिक यौमिद्दीन, क़यामत के दिन के मालिक, और अल्लाह ताला किसी पर नाइंसाफ़ी नहीं करेंगे। सब बच्चों तैयार, यहाँ है सारे डीड्स और ये आपका एक मिनट का वक्त शुरू होगा। मैं ये डीड्स यहाँ रख रहा हूँ, आपको इसमें से सिलेक्ट करके लेना है अच्छे डीड्स। ओके इंशाल्लाह स्टार्ट करते हैं। ये है सारे डीड्स, इन्हें आपकी आसानी के लिए मैं थोड़ा बिखेर देता हूं। आपको क्या करना है, अच्छे सिलेक्ट करना है, बुरे सिलेक्ट करना है? अच्छे सिलेक्ट करेंगे, बुरे सिलेक्ट करेंगे? अच्छे। हाँ, ओनली गुड डीड्स, दुनिया में भी ऐसे ही करना है। सब डीड्स है, सब किस्म के डीड्स मिलेंगे दुनिया में, लेकिन अच्छे किस्म के डीड्स जमा करने हैं इंशाल्लाह, ताकि कयामत के दिन अल्लाह के सामने खड़े होंगे तो सारे भारी वजन के साथ हम लोग इंशाल्लाह अल्लाह के सामने खड़े हो जाएं नेक कामों के साथ, ताकि जन्नत जाएं। यहाँ ये गेम है, टाइमर इज रेडी, ऑन योर मार्क गेट सेट बिस्मिल्लाह। तौबा सीखना, ज़कात हज करना, सिर्फ सिर्फ अल्लाह की इबादत करना, अल्लाह का डर रखना, सहाबा से मोहब्बत करना, रोज़ा रखना, गाना सुनना, बुरे दोस्तों के साथ हो रहना, अल्लाह के सिवा दूसरे से टाइम वेस्ट करना, अपना इंसाफी फैसले करना, इंसाफ फैसला, कुरान मीनिंग के साथ पढ़ना, चोरी करना नहीं, जिक्र करना, रिपीटिंग करना, लोगों को बुरी चीज़ों बताना। 10, 9,
एट सेवन सिक्स फाइव फोर थ्री टू वन जीरो टाइम फिनिश ओवर. अब देखेंगे अकाउंट आपको कितने मिले गुड डीड्स और कितने बैड डीड्स मिले. हाँ अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत करना ये तो बैड डीड है. ओह लोगों की अच्छी बातें बता लोगों को अच्छी बातें बताना गुड डीड. दरूद पढ़ना गुड डीड. सलाह नमाज पढ़ना गुड डीड है. उमरा करना गुड डीड है. बीइंग प्राउड जल्दी जल्दी में आ गया. हाँ बीइंग प्राउड है बैड डीड. स्माइलिंग एट एवरीवन गुड डीड है. वक्त पर नमाज पढ़ना गुड डीड है. अपनी बॉडी का ख्याल रखना नहीं रखना बैड डीड है ये तो. सीरत पढ़ना गुड डीड है माशाल्लाह. रास्ते से पत्थर साइड पर कर देना गुड डीड है. इस्लामिक प्रोग्राम्स में जाना गुड डीड है. प्लांटिंग सीड्स एंड ट्रीज गुड डीड है. कुरान याद करना हेल्पिंग इन गुड थिंग्स. इस्लामिक लेक्चर ध्यान से सुनना फॉर गिविंग समवन शेयरिंग फूड. माशाल्लाह अब्दुल्ला इज गेटिंग 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 गुड डीड्स एंड 3 बैड डीड्स. यानी कि आपका स्कोर हो गया 12. अब आते हैं अयान की तरफ. अयान के पास है जिक्र ऑफ अल्लाह गुड डीड. हेल्पिंग पेरेंट्स गुड डीड. ईटिंग विद द राइट हैंड गुड डीड. रोज़ा रखना गुड डीड. हज करना गुड डीड. रिपीटिंग द वर्ड्स ऑफ अजान गुड डीड. अल्लाह का डर रखना गुड डीड. ज़कात गुड डीड. इल्म हासिल करना गुड डीड. तौबा गुड डीड. कुरान की मीनिंग के साथ पढ़ना गुड डीड. सहाबा से मोहब्बत करना गुड डीड. इंसाफ से फैसला करना. सिर्फ अल्लाह की इबादत करना. सौम रोज़ा रखना. ओके माशाल्लाह ओनली गुड डीड्स है आपके पास. नो बैड डीड. हाँ लेकिन टोटल है कितने वो भी देख लेते हैं. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 एक्चुअली तो दोनों ने 15 ही कलेक्ट किए लेकिन आपने 3 नेगेटिव कलेक्ट करके आपके मार्क्स कम हो गए. एंड द विनर इज अयान माशाल्लाह. ये आपके लिए एक छोटा सा गिफ्ट लेकिन ये दुनिया की जिंदगी टेस्ट है. हाँ वी शुड नॉट फील सैड. हम लोगों को सीखना चाहिए. दुनिया में अल्लाह ताला चांस देते हैं. अगर गलत भी हो जाए ना तो अल्लाह ताला तौबा करने का मौका देते हैं. हाँ और गेम्स में तो मिस्टेक्स होती है डोंट वरी. लेकिन दुनिया के अंदर हमें गलत काम नहीं करना चाहिए. अच्छे अच्छे काम करना चाहिए. अच्छी सी जिंदगी गुजारनी चाहिए. वेकेशन भी उस चीज़ के लिए है. वेकेशन के ताल्लुक से बहुत सारी बातें आई. इंशाल्लाह हम आगे और दूसरे बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर बातें सीखते रहेंगे. देखते रहिए हमारा प्रोग्राम कलर्स ऑफ इस्लाम. अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू.